ये एक दुनिया का ऐसा एक वाहिद परिंदा है जो पानियों में घुसकर अपना खाने का इंतजाम किया करता है। इस परिंदे का नाम दीपर है। ये अल्लाह ताला की बनाई हुई एक ऐसी मखलूक है जो तेज पानी के बहते हुए झरनों के पीछे अपना घोंसला बनाया करता है ताकि कोई बड़े परिंदे या बड़े जानवर इसके बच्चे या इसके घोंसले को नुकसान ना पहुंचा पाए। ये पानी की तह तक जाकर अपने लिए और अपने बच्चों के लिए खाने का इंतजाम करती है और इसके पर 0% तक गीले नहीं होते क्योंकि इसके पर हाइड्रोलिक स्फटिक होते हैं। इसके पर पे पानी का एक बूंद भी नहीं टिकता। जब ये अपने बच्चों तक तेज झरने को चीर कर खाना उन तक पहुंचाती है तो इस मौजूद को देखकर ये एहसास होता है कि अल्लाह ताला ने हर एक मखलूक और हर एक परिंदे को उसकी ही जरूरत के हिसाब से बनाया है।